ये देखिए दोस्तों, ये काफ़ी आवाज़ कर रहा है जैसा आप देखेंगे। तो अभी जो हम इसको पहले खोल लेते हैं। देखिए दोस्तों, इस तरह से हमने इसका बैक कवर को रिमूव कर दिया है। तो दोस्तों इसमें क्या होते हैं, हमारे ये बुश होते हैं, इसके अंदर हमारे बेरिंग नहीं होते हैं। तो दो बुश होते हैं, एक इसमें बैक साइड में होता है, एक फ्रंट साइड में होता है। दोस्तों हम जो इसका आगे वाला कवर है ना, इसको भी निकाल ही लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, इसकी जो वायरिंग वाला कनेक्शन है, हमने इसी में रहने दिया है और हमने इसके दोनों कवरों को इनको रिमूव कर लिया है। देखिए दोस्तों, ये हमने साफ बाहर निकाल लिया। दोस्तों साफ में हमारी कोई कमी नहीं है, साफ जो एकदम ठीक ठाक है। तो इसके बुश को हम एक बार चेक कर लेते हैं। दोस्तों अभी करना क्या है कि हम इसमें थोड़ा सा ऑयल डाल लेंगे पहले, क्योंकि इसके अंदर आप देखेंगे कि जो हमारा बेरिंग तो होता नहीं है, लेकिन बुश के साथ में एक ऑयल एब्जॉर्ब करने के लिए इसमें एक घास के टाइप का लगा होता है। तो हम इसको थोड़ा सा लुब्रिकेंट कर देंगे, क्योंकि आप देख रहे हैं तो ये काफ़ी ड्राई हो गया है जैसा आप देखेंगे। तो दोस्तों हम इसमें थोड़ा ऑयल डाल दे रहे हैं। अभी कोई भी आप लुब्रिकेटिंग ऑयल इसमें ले सकते हैं। ये हमें ध्यान रखना है कि जो हम कवर लगाएंगे इसके होल हमारे मैच होनी चाहिए। तो ये हमें थोड़ा सा इन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा। जो इसका बैक कवर है ये हम अभी फिक्स कर दे रहे हैं। ये हमारे अच्छे से टाइट हो गए हैं। तो दोस्तों हम क्या है, इसकी पंखड़ी को फिक्स कर देते हैं। तो दोस्तों हम इसको जो है अच्छे से टाइट कर देंगे फुल्ली। ये देखिए हमारा पूरा टाइट हो गया है। अभी जो हम इसको चेक कर लेते हैं। इधर पावर सॉकेट में मैं इसका दोस्तों स्विच लगा रहा हूँ, कनेक्शन कर रहा हूँ इधर। और अभी देखिए हम इसको ऑन करते हैं। तो देखिए दोस्तों, हमारा एग्जॉस्ट फैन बिल्कुल भी अभी साउंड नहीं कर रहा है, जो पहले बहुत ज़्यादा साउंड कर रहा था। आप देखेंगे बिल्कुल एकदम स्मूथ चल रहा है और इसमें कोई भी साउंड नहीं है। तो दोस्तों इस तरह आप एग्जॉस्ट फैन को घर पे ही रिपेयर कर सकते हैं अगर उसमें साउंड की प्रॉब्लम है तो। थैंक यू फॉर वॉचिंग।